तुम और मैं जिंदगी में सब कुछ मिलकर संभाल लेंगे। गमों का दौर हो या खुशियों का वक्त, हम हमेशा एक दूसरे के साथ रहेंगे। कभी मैं कमजोर पड़ूं तो तुम संभाल लेना, कभी तुम्हारी हिम्मत टूट जाए तो कसकर मेरा हाथ पकड़ लेना। बस एक वादा करो, चाहे कुछ भी हो, तुम सफर के बीच में मेरा साथ मत छोड़ना। मैं पूरी दुनिया से लड़ लूंगा यार, तुम बस मेरी ताकत बनकर साथ रहना।